भाई सर्दी जुकाम तो हो गया, इससे बचने के लिए आखिर किया क्या जाए। सर्दियों में गुनगुना पानी शरीर को हाइड्रेट रखता है, साथ ही गले की सूजन भी कम करता है और इससे वायरस से लड़ने की क्षमता भी बढ़ जाती है। संतरा, आंवला, नींबू जैसे फल जिनमें विटामिन सी होता है, आप ये जरूर खाएं सर्दियों में। इससे इम्यूनिटी मजबूत होती है। भाप लेने से नाक खुल जाती है और वायरस व धूल के कण से गला भी साफ हो जाता है। सर्दियों में दिन में एक बार भाप लेंगे तो आपको काफ़ी राहत मिलेगी। गला, सिर, पैर, सर्दियों में आप इन्हें ज़रूर ढक के रखें। बाहर जाते समय हमेशा मफलर का इस्तेमाल या फिर शॉल का इस्तेमाल करें। सर्दियों में पौष्टिक खाना और भरपूर नींद इम्यूनिटी को बढ़िया करती है।